स्टेसी अभी बात नहीं कर सकती, मैं और मेरे भाई म्यूजिक शो के लिए दोबारा लव हैंडल बैंड बना रहे हैं। लव हैंडल मेरी मॉम का मनपसंद बैंड है। हे मॉम, जानती लव हैंडल फिर से बन रहा है। हैंडल प्लैटिपस पेरी है, जल्दी वो मुझे स्टेपल गन पकड़ा सकते हो? थैंक यू। क्या तुम जानते हो ये सब मेरी बेटी वनेसा के जन्मदिन के लिए है। मैं हर साल उसके लिए पार्टी देता हूँ ना। मैं जानता हूँ कि हमारे बीच हर रोज अच्छाई और बुराई की होड़ लगी रहती है, पर क्या आज तुम मेरी बेटी की पार्टी का इंतजाम करने में मदद करोगे प्लीज? जाने की म्यूजिक शॉप फॉर शायद यही वो जगह है। ये एक रॉक एंड रोल गिटार है रॉक एंड रोल म्यूजिक के लिए। तो होगी ठीक है, जाओ। रॉक म्यूजिक तुम्हारे बस की बात नहीं, देख लिया। आप जरूर लव हैंडल वाले डैनी होंगे। जब भी फैंस पहचानते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, पर क्या तुम लव हैंडल के फैंस बनने के लिए बहुत छोटे नहीं हो? आपने संगीत का प्यार उसे वापस ले आएगा। आपको रॉक एंड रोल से बहुत लगाव है ना? हाँ, वो मेरी जिंदगी है। बैठो, तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। ये बात है तब की जब मैं छोटा सा था, मैंने देखा एक आदमी को जो गा रहा था। उसके पास था गिटार, उसकी जेब थी खाली, दिल से दुखी था पर फिर भी मुस्कुरा रहा था। उसने आँखों को मारी और बोला मुझसे, ये खुश जिंदगी में रहना है तो गाना सीख ले। तो अपने डैडी से कहा मैंने, गिटार दिला दो डैडी, मैं गाना चाहता हूँ। तो वो बोले सोचने दो। बोले कि जब वो छोटे थे भुगी भुगी होता था, दिन चाहे रात हो बस डांस होता था। जो मेरे डैडी को म्यूजिक का शौक न होता, तो मम्मी से न मिलते डैडी और मैं भी न होता। ये वो पागलपन है जिससे गिटार बजाने का जोश मिलता है। नहीं, मेरा मतलब इन रंगों से था। मुझे नहीं पता। मैंने गिटार के सिवा सारी चीजें छोड़ दी, इतनी प्रैक्टिस की कि सारी तारे तोड़ दी। ऐसे मजा नहीं आ रहा है, थोड़ा रिदम को बढ़ा दो, चलने लगेंगे पैर अपने आप, कुछ ऐसा बजा दो। दरिया बचवा दूंगा मैं, सब को नचा दूंगा, कोई थक के जो सोया हो तो मैं उसको भी जगा दूंगा। पड़ोसी मम्मी डैडी बोले हमको बचाओ, अच्छा लगेगा ना, हम तो गाते रहेंगे, सभी सुनने वालों के होश हम उड़ाते रहेंगे। म्यूजिक जिंदगी बदल देता है सभी की। थैंक यू जानते हैं हमारे मॉम डैड आप ही के शो में मिले थे। देखा।